जब भी आप फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन के बारे में सोचते हैं तो आप चाहें ना चाहें, आप कुछ भी सोचें, आपके दिमाग में IFB का नाम जरूर आएगा, क्योंकि ये एक ऐसा ब्रांड है जो हमारा इंडियन ब्रांड और बहुत सालों से वॉशिंग मशीन्स के अंदर एक लीडर ब्रांड बना हुआ है। इसकी वॉशिंग मशीन्स ना सिर्फ अच्छी होती हैं बल्कि बेहतरीन टेक्नोलॉजीज के साथ भी आती हैं और सालों साल तक चलती हैं। तो कैसी है IFB की फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन? क्या आपको 2025 या फिर अर्ली 2026 के अंदर एक फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन के अंदर IFB के ब्रांड को कंसिडर करना चाहिए, चाहे वो 9 kg, 8 kg या फिर 7 kg के साइज के अंदर हो? मेरा नाम है विनीत मल्होत्रा और इस वीडियो के अंदर मैं आपको यही वॉशिंग मशीन्स के बारे में बताने वाला हूं, और ऐसे ही स्पेक्स पढ़ के नहीं बल्कि वॉशिंग मशीन को खरीद के उसमें लॉन्ड्री धो के और उसके बाद उसके फीचर्स को टेस्ट करके आपको दिखाऊंगा, एंड दैट इज माय स्टाइल। इससे पहले कि आपको कोई भी कंफ्यूजन हो, मैं वॉशिंग मशीन के एक नहीं बल्कि 2 मेगा कंपैरिजंस बना चुका हूं। एक 9 kg का ये वाला और दूसरा 7 kg का ये वाला। इन दोनों कंपैरिजन वीडियोस के अंदर मेरी जो भी ऑब्जर्वेशन थी आज भी मैं उसी पे स्टैंड करता हूं और आज भी मैं उन्हीं रैंकिंग्स पे सारे ब्रांड्स को रखता हूं। तो ये वीडियो किस लिए? ये वीडियो उन लोगों के लिए जिन्होंने IFB वॉशिंग मशीन को चुना है अपने खरीदने के लिए, और फिर भी थोड़ी सी कंफ्यूजन है तो वो कंफ्यूजन इस वीडियो के अंदर पूरी तरह सॉल्व हो जाएगी, क्योंकि मेरे पास IFB की दोनों वॉशिंग मशीन्स हैं, एक 9 kg और एक 7 kg। इस समय मैं आपको 7 kg दिखा रहा हूं वीडियो के अंदर, ताकि आपको बता सकूं कि कौन से फीचर्स बहुत ज्यादा अच्छे हैं इसके अंदर, और IFB वॉशिंग मशीन लेने से पहले आपको ये थोड़े से कॉन्स भी जानने चाहिए। वो सब आपको बताऊंगा इस वीडियो के अंदर, लेकिन सबसे पहले आपको लुक्स और डिजाइन और इसकी बिल्ड क्वालिटी के बारे में बताता हूं। एंड ट्रस्ट मी, IFB की वॉशिंग मशीन बहुत ही ज्यादा अच्छी बिल्ड क्वालिटी के साथ आती है। रिगार्डलेस ऑफ द साइज, आप 6 kg ले, 7, 8 या फिर 9 kg, आपको जो बिल्ड क्वालिटी मिलेगी वो जबरदस्त मिलने वाली है। IFB एज अ ब्रांड किसी भी तरीके से कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करते हैं बिल्ड क्वालिटी के अंदर, एंड इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि आप जब लॉन्ड्री उस वॉशिंग मशीन में डालते हैं और जब उसका ड्रम रोटेट करता है और बहुत तेज स्पिन भी करता है तो वॉशिंग मशीन हिलती तक नहीं है, बिल्कुल वाइब्रेशन नहीं होती है। एंड इट इज ऑल्सो बिकॉज ऑफ द एंटी वाइब्रेशन पैनल्स जो आपको साइड में लगे हुए मिलते हैं वॉशिंग मशीन के, एंड दे आर ऑल्सो ऑफ अ वेरी गुड क्वालिटी। आपको जो पैनल है जिसके अंदर सारे कंट्रोल्स हैं, सारे बटन्स हैं, वो फ्रंट में लगा हुआ मिलता है ऑब्वियसली, एंड दिस पैनल इज सेल्फ एक्सप्लेनेटरी। आपको इसमें सारी चीजें बहुत इजीली समझ में आ जाएंगी। 2025 से जितनी भी IFB की वॉशिंग मशीन है उनमें AI फीचर्स भी आने लगे हैं। अब इसको जस्ट टेक इट विद अ पिंच ऑफ सॉल्ट, बिकॉज यही फीचर्स IFB के पहले भी आया करते थे, अब ये AI के नाम से आने लगे हैं। आई स्टिल बिलीव कि थोड़ा सा होम अप्लायंसेस के अंदर AI को आने में अभी थोड़ी देर है, थोड़ी सी जल्दी कर रहे हैं ब्रांड्स, बट हमें उससे क्या करना है, हमें एक्चुअल फीचर्स को देखना है। ओवरऑल द बिल्ड क्वालिटी इज वेरी वेरी गुड, क्योंकि आपको इसके अंदर जो ड्रम मिलता है वो बहुत ही शानदार स्टेनलेस स्टील का क्रेसेंट मून ड्रम मिलता है। आप जो ये डिजाइन देख रहे हैं इसके ड्रम के अंदर, दैट्स कॉल्ड क्रेसेंट मून। और इससे होता क्या है, जब आप लॉन्ड्री अंदर डालते हैं और वो इस ड्रम के साथ रगड़ी जाती है तो वो जो फ्रिक्शन पैदा होता है उसकी वजह से डर्ट कपड़ों से निकलती है, एंड दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। रिगार्डलेस ऑफ द साइज, आप कोई भी वेरिएंट अगर IFB फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन का लेंगे तो उसमें आपको इको इन्वर्टर मोटर लगी हुई मिलती है, मतलब वो मोटर जो कि कम इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन के साथ आती है और परफॉर्मेंस में कोई भी कमी नहीं करती, एंड ये हमें इन वॉशिंग मशीन्स में देखने को मिलता है। आपको 10 वॉश प्रोग्राम्स देखने को मिलेंगे regardless of the size, and these washing programs are really really helpful and very good। मैं अपने हर वीडियो के अंदर एक बात बहुत स्पेसिफिकली क्लियर करता हूं, क्योंकि आपको ये जानना बहुत जरूरी है। मार्केटिंग गिमिक्स जब ब्रांड करते हैं तो वो आपको ज्यादा वॉशिंग प्रोग्राम्स देते हैं, आपको ऐसे फीचर्स देते हैं जिनका प्रैक्टिकली डे टू डे लाइफ के अंदर आपके
के कोई यूज नहीं होता है। एंड इसीलिए आपको ज्यादा नंबर ऑफ वॉश प्रोग्राम्स के चक्कर में नहीं फंसना है। आप प्रैक्टिकली सोचिए आप कितने वॉश प्रोग्राम्स यूज करते हैं अपने घर के अंदर अपनी ही एग्जिस्टिंग वॉशिंग मशीन से से ज्यादा 2 और मैक्सिमम 3, और वही चीज हमें देखनी है। जो वॉशिंग प्रोग्राम्स हमने यूज करें वो भी 2-3 ही हैं, एंड ये 2-3 वॉश प्रोग्राम्स बहुत ज्यादा अच्छे हैं। इनमें लॉन्ड्री हम डालते हैं और किसी भी टाइप की लॉन्ड्री हम डाल देते हैं, चाहे गलत वॉश प्रोग्राम सिलेक्ट करके वो लॉन्ड्री बाहर आती है साफ। दैट इज इंपॉर्टेंट। एक बेसिक काम किसी भी वॉशिंग मशीन का होता है लॉन्ड्री की डर्ट को निकाल के उसे बिल्कुल क्लीन करके हमें दे दे, एंड दिस IFB वॉशिंग मशीन इज डूइंग दैट विद द हेल्प ऑफ एक्वा एनर्जी, जो एक फीचर बहुत ही शानदार है IFB की फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन में। एक्वा एनर्जी बेसिकली एक ऐसा फीचर है जिसकी मदद से डिटर्जेंट और पानी आपस में बहुत शानदार तरीके से मिक्स होता है, और वो एक टाइप की झाग का रूप लेके लॉन्ड्री के अंदर से डर्ट को निकालता है। एंड दैट इज व्हाई ये फीचर बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आज से नहीं, पिछले कई सालों से IFB की वॉशिंग मशीन में चलता आ रहा है, मिलता आ रहा है, एंड अब इसे IFB कहते हैं विद AI। एक्चुअली थोड़ा बहुत AI है। ये किस तरीके से है इस वॉशिंग मशीन के अंदर, अब कोई भी आप वेरिएंट लें, कोई भी साइज ले, आपको बहुत सारे सेंसर्स लगे हुए मिलेंगे। अब वो सेंसर्स का काम क्या है? वो सेंसर्स लॉन्ड्री का टोटल वेट, लॉन्ड्री किस कपड़े की बनी है वो, और लॉन्ड्री को कितना पानी चाहिए वो, डिटर्जेंट कितना चाहिए, ये सब कुछ डिसाइड करती है। और आपने एक बार डिटर्जेंट डाल के छोड़ दिया, आई रेकमेंड कि आप लिक्विड डिटर्जेंट यूज करें। आपने एक बार डाल के छोड़ दिया तो आपका काम खत्म। आपने सिर्फ लॉन्ड्री उसमें डालनी है, ऑन का बटन दबाना है, वॉशिंग मशीन आपकी वाईफाई से कनेक्टेड ऑलरेडी है, आप ऐप से बहुत अच्छे कंट्रोल्स देख सकते हैं, और आप आराम से अपनी वॉशिंग मशीन को AI की मदद से, सो कॉल्ड AI, इस AI की मदद से लॉन्ड्री को क्लीन कर सकते हैं। सो इन अ वे इट इज वेरी वेरी कन्वीनियंट ऑल्सो। लेकिन ये फुल फ्लेजेड AI है, मतलब वही चैट GPT वाली AI अभी वहां तक नहीं पहुंची है गाड़ी, लेकिन ठीक है, जो भी अभी हमें फीचर्स मिल रहे हैं ये बहुत ज्यादा शानदार हैं, एंड काबिले तारीफ है। जो फीचर्स मुझे एक्चुअली में बहुत अच्छे लगते हैं IFB की वॉशिंग मशीन में, वो एक बहुत पर्टिकुलर है, वो है फोम डिटेक्शन। मतलब जनरली हमने देखा है, चाहे आप कितनी भी अच्छी क्वालिटी का डिटर्जेंट यूज करें, लिक्विड डिटर्जेंट ही यूज करें, लेकिन किसी किसी वॉशिंग मशीन के अंदर फोम बहुत ज्यादा बन जाती है। इट इज नॉट अ प्रॉब्लम पर से, लेकिन ज्यादा फोम होने से ज्यादा अच्छी धुलाई होगी ये जरूरी नहीं है। और फोम डिटेक्शन का फीचर जो IFB की वॉशिंग मशीन में है, ये बहुत हेल्पफुल आता है, क्योंकि वो ना सिर्फ फोम को पूरी तरह से हटा देता है, बल्कि लॉन्ड्री की धुलाई के अंदर बहुत हेल्प करता है। क्योंकि अगर ज्यादा साबुन पड़ा रह गया लॉन्ड्री के अंदर और वो क्लीन नहीं हुआ, तो हमारे धुले हुए कपड़ों के अंदर जो व्हाइट व्हाइट स्टेन्स आते हैं वो आपको मिलेंगे, जो कि नहीं मिलते हैं IFB की इस वॉशिंग मशीन में, एंड दैट इज गुड। बाकी सब जो फीचर्स है वो नॉर्मल है, और वो किसी भी फ्रंट लोड अच्छी वॉशिंग मशीन के अंदर आपको मिलेंगे, जैसे ऑटो इम्बैलेंस कंट्रोल, वॉशिंग मशीन अपने आप को कंट्रोल करेगी स्पिनिंग के टाइम पे और इधर की उधर नहीं हो जाएगी, एंड दैट इज गुड। सेल्फ डायग्नोसिस का फीचर है, जिससे वॉशिंग मशीन में अगर कोई खराबी आएगी तो वो आपको नोटिफाई करेगी स्क्रीन के ऊपर एरर कोड के थ्रू। ये आपको किसी भी वॉशिंग मशीन के अंदर देखने को मिलेगा। सो ये कोई बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज नहीं है, लेकिन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ये है कि हमारे जो यूसेज है उसके अंदर हमने तरह तरह के कपड़े डाले, मतलब लड़कों के, लड़कियों के, घर वाले, यानी जैसे बेड की चद्दर हो गई, तकिए के गिलाफ हो गए, 2-3 वॉश प्रोग्राम्स के अंदर अलग अलग यूज करने के बाद हमें बहुत अच्छा मिला। वी वर वेरी वेरी सैटिस्फाइड विद इट। लेकिन एक और चीज है जो मुझे सबसे ज्यादा अच्छी लगी इस वॉशिंग मशीन में, विच इज द ड्रम साइज। हम इतना प्रैक्टिकली नहीं सोचते हैं, हम सिर्फ ब्रांड के बारे में सोचते हैं। LG की वॉशिंग मशीन मुझे लेनी है क्योंकि LG बहुत पॉपुलर है, लेकिन LG ने पिछले 2-3 साल से क्या किया है, ड्रम साइज को लगभग 25 से 35% कम कर दिया है। उससे क्या होता है, आपको एक ऐसी फीलिंग आती है कि 9 kg वॉशिंग मशीन लेने के बाद मेरे 9 किलो कपड़े तो इसके अंदर आ जाएंगे। लेकिन 9 किलो कपड़े जब आप डालते हैं तो वो कभी पूरी तरह साफ होके बाहर ही नहीं आते, क्योंकि आपने पूरी मशीन को भर दिया है। आप जब मशीन को नहीं भरेंगे तो 9 kg वॉशिंग मशीन के अंदर ही
9 kg कपड़े आएंगे ही नहीं। एंड दैट इज द प्रॉब्लम। ये होती है प्रॉब्लम छोटे ड्रम साइज की, जो कि IFB में आपको नहीं मिलेगी। दे आर गिविंग यू फुल 9 kg ड्रम इन अ 9 kg वॉशिंग मशीन, 7 kg ड्रम इन अ 7 kg वॉशिंग मशीन, विच इज वेरी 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 गुड। कुछ लोगों को ऐसा लग सकता है कि मुझे LG ब्रांड से कोई प्रॉब्लम है, तो मैं उनको रेकमेंड करूंगा कि मेरा कोई और वीडियो देखें जिसमें मैंने रेफ्रिजरेटर LG के बहुत अच्छे से रेकमेंड करे हों, टीवीज बहुत अच्छे से रेकमेंड करे हों। आई डू नॉट हैव एनी प्रॉब्लम विद एनी ब्रांड। मुझे प्रॉब्लम तब होती है जब मैं एक ही कैटेगरी के अंदर 10 ब्रांड्स को साथ में रख के कंपैरिजन करता हूं और उसमें अगर कोई ब्रांड खरा नहीं उतरता है तो मुझे उसमें बोलने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। सो अंडरस्टैंड इट। IFB की वॉशिंग मशीन के अंदर एक जो बहुत बड़ी USP मेरे हिसाब से है वो है उसका ड्रम साइज। आप जिस भी साइज की वॉशिंग मशीन ले रहे हैं, चाहे वो 7, चाहे वो 8, चाहे वो 9 kg की हो, आपको उतने साइज का ड्रम भी मिलता है जिससे आप चीटेड फील नहीं करते हैं। आपको 8 kg लॉन्ड्री डालनी है तो 8 kg वॉशिंग मशीन के अंदर वो आएगी और वो धुल के ढंग से बाहर आएगी। हाउएवर, जस्ट लुक एट द 9 kg वॉशिंग मशीन ऑफ LG जो मैं आपको अब दिखा रहा हूं, उसके अंदर आपको ड्रम साइज का फर्क पता चलेगा। एंड दैट इज व्हाई आई थिंक दिस इज द बिगेस्ट USP ऑफ IFB फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन। आपको एक और चीज बताऊं, IFB की वारंटी इज ऑल्सो वेरी वेरी गुड। दे गिव यू 4 years ऑफ कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी एंड दैट इज टू गुड। आपको 10 साल की वारंटी मिलती है मोटर पे टोटल, एंड आपको इस पे 10 साल की स्पेयर पार्ट सपोर्ट भी मिलती है। 10 साल की स्पेयर पार्ट सपोर्ट। सो आप की वॉशिंग मशीन मान लीजिए 6-7 साल बाद खराब हो गई और आपको अगर उसका स्पेयर पार्ट नहीं मिला तो वो वॉशिंग मशीन आपके लिए एक टीन के डब्बे से ज्यादा और कुछ नहीं है। बट IFB इज इंश्योरिंग कि आपको 10 साल की स्पेयर पार्ट सपोर्ट मिलेगी। दैट इज व्हाई आई थिंक दिस वारंटी पैकेज इज जस्ट टू गुड। ये वॉशिंग मशीन के जितने भी साइजेस आते हैं 6 से लेके 9 kg तक, मैं उन सबके प्राइसेस आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूं, आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे। बट इसमें एक कोई कौन नहीं है क्या? मुझे तो बहुत अच्छी लगी ये वॉशिंग मशीन। कौन क्या है कोई? एक्चुअली कौन है भी और नहीं भी। मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है IFB वॉशिंग मशीन से, लेकिन इतनी कंफ्यूजिंग लाइनअप है इनकी कि आपको एक ही साइज के अंदर 10 तरीके के मॉडल्स मिलेंगे। एंड आई वुड एक्चुअली आस्क यू टू रिफ्रेन फ्रॉम बाइंग ईच एंड एवरी मॉडल। तो आपको मैं कुछ मॉडल्स जो मैं रेकमेंड करता हूं, जिन्हें मैंने खुद टेस्ट करा है और मैं उन पे भरोसा करता हूं, वो रेकमेंड कर रहा हूं। आप कैसे खरीद सकते हैं उनको? आप अपने फोन की स्क्रीन पे टैप करिए एक बार, आपको दिखेगा कि कुछ फोटोज आपको IFB वॉशिंग मशीन की दिखेंगी। आपको उन पे टैप करना है और आप ही के फोन में मौजूद फ्लिपकार्ट ऐप के अंदर आप चले जाएंगे फ्लिपकार्ट पे, जहां ये IFB की वॉशिंग मशीन खुल जाएगी। आपको अगर Amazon से खरीदना है तो उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आपको लिंक दिए हैं, और VM1 वॉशिंग मशीन लिस्ट, ये एक बहुत बढ़िया लिस्ट है जो मैंने क्रिएट करी है। इसके अंदर मेरी सारी रिकमेंडेशन जिस भी कैटेगरी की होगी ना, वो आपको मिल जाएगी। जाइए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका भी लिंक दिया है, उसे चेक करिए। एक बार फिर से आपको ब्रीफ में प्रोज एंड कॉन्स बताता हूं। देखिए, हमारे लिए ना सबसे इंपॉर्टेंट ड्रम साइज ही होता है, जिस पे हम कभी ध्यान नहीं देते। मैंने आपको ड्रम साइज के बारे में ऑलरेडी एक्सप्लेन किया है। ये मुझे बहुत अच्छा लगा IFB का। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज होती है वाटर कंजम्पशन। ये वाटर कंजम्पशन बहुत कम है IFB वॉशिंग मशीन में इन कंपैरिजन विद द अदर ब्रांड्स। और तीसरी चीज इज द बिल्ड क्वालिटी। आज शायद आपको एहसास ना हो, आज आपको शायद LG, सैमसंग, IFB, बॉश सबकी वॉशिंग मशीन बहुत ही अच्छी बिल्ड क्वालिटी की लगे, और वो है भी, इसमें कोई गलत बात नहीं है। लेकिन बहुत ज्यादा अच्छी बिल्ड क्वालिटी की वॉशिंग मशीन जिसमें मजा आ जाए आपको, आप हिला ना पाए उसे, उसको लेने का फर्क आपको कुछ सालों बाद पता चलेगा। सो बात को याद रखिएगा और सोच समझ के डिसीजन लीजिएगा। एक बार फिर से याद करा दूं कि जो मैंने कंपैरिजंस बनाए थे 9 kg एंड 7 kg, ये दोनों पे मैं आज भी स्टैंड करता हूं। उसमें जो रैंकिंग दी थी IFB को, मैं आज भी उसी रैंकिंग पे IFB वॉशिंग मशीन को रखता हूं। सो हमेशा ये सब ध्यान रखते हुए आपको डिटेल्ड में ये वाला वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा मुझे कमेंट सेक्शन में। मेरी सिर्फ एक ही कोशिश है ताकि आपको बहुत डिटेल में एक चीज समझा सकूं और प्रैक्टिकल रिव्यू दे सकूं, एक स्पेसिफिकेशंस पढ़ने वाला रिव्यू नहीं।
आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो बताइएगा, मैं ऐसे बहुत सारे और वीडियोस बना के आपको जल्दी ही दिखाऊंगा। और मैं आप जाने से पहले आपको वो जो 2 कंपैरिजंस बता रहा था उनके सजेशंस भी देके जा रहा हूं, जरूर इन्हें भी देखिएगा। मैं आपको मिलता हूं अपने अगले वीडियो में बहुत ही जल्दी, तब तक के लिए थैंक यू वेरी वेरी मच।